back to my YouTube channel and welcome to my another vlog. So friends, आज हमने फिर आपके साथ मिठू की वीडियो शेयर करने वाले हैं। ये दो हमारे केज पड़े हुए हैं खाली, जिसमें कोई अभी आएगा बर्ड। हमारे घर में कोई ना कोई आता ही रहता है, कोई खाली नहीं रह सकते, तो ये इसके लिए भी आने वाले हैं कुछ ना कुछ। और ये रहा हमारा पैरेट। अभी इसका लॉग उतारा, खुद आएगी ना खोलनी पड़ेगी। अच्छा मिट्टू से पूछे ना, मिट्टू आपका नाम क्या है, फिर कहीं चले जाए फिर मिट्टू। हाँ, चले खोलते हैं मिट्टू के साथ, लेट्स गो। अब हम मिट्टू को खोलने लगे हैं इस वक्त। हेलो, देखिए कैसे कर रहा है। ये आपके साथ खेल रहा है। नहीं, जो भी चीज खाने के लिए मिलेगा खाएगा। चलो खैर, अब अंदर तो नहीं बैठे। ओह, क्या क्या है? फिर अंदर ही बैठे रहो। बाय नहीं। ये समझ रहा है कोई खाने वाली चीज़ है जिसे मैं खाऊं। चलो मिट्टू, आप मुझे काटी मत करना, हमने अपना व्लॉग बनाना। आप कहता क्यों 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 कह रहे, क्यों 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 क्या? अच्छा सुनो सुनो, ये क्या कह रहा है? बताओ क्या बात है। अच्छा ये रेडी है। अरे थोड़ी सी इस साइड से नीचे से करो ना, इसे लाइट नीचे से दिखाओ। हाँ देखो, आता है। ओह, नीचे से बेटा। गुड गुड। अयान की लाइट खराब होगी ना, उसने मुझे आके डाला। अभी वो पापा के साथ गद्दे गया है हॉर्स देखने, तो हम उसकी चीजों का हाथ भी नहीं। वो होता है इसका हाथ का गुटका तैयार होता है बस अब। अच्छा चलो खोल दो इसको। ओह, कट की है इसने। अच्छा चलो, आजा। देखा वो शो करेगा, मैं माइंड ही ओ इसको नूर लाइट नज़र नहीं आ रही, ये समझ रहा है कि लाइट पता नहीं कहाँ पे है। मेरे को नीचे आ रहा है। अरे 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 अरे, अच्छा ये आएगा लाइट के पास। नहीं आएगा, नहीं आएगा। जो मैं बोलती हुई। मिट्टू अपना नाम बताओ, अपना नाम बताओ। ओए ओए ओए, मिट्टू अंदर जा रहे हैं। नहीं नहीं, अंदर नहीं जाएगा, लाइट के पास आएगा। चल इसकी लाइट ऊपर रख देते हैं। अच्छा तो लाइट नूर ने ऊपर रखी, अब देखें क्या कर रहा है। प्लीज खराब मत कर दो, मेरी भैया की लाइट है, इससे मुझे बाहर के रख दे दे। ये क्या कर रहे हैं नूर? इससे खराब की दे से। ओह, नीचे गिर गई। इससे मुझसे डांट जाती है। अच्छा देखो, आ रहा है आ रहा है, अब क्या करता है? अंदर चला जाए यारा, इतनी बड़ी हरकत है तुम्हारी, हड्डी टूट जाएगी तुम्हारी जैसे हरकतें कर रहे हैं। शुक्र है मिट्टू उठा नहीं पा रहा। हाँ, मिट्टू हमसे कमजोर है, कुछ है ही नहीं। और मैं इधर सीढ़ियों के साथ झूले ले रही हूँ। तो ये लाइट इसके केज के अंदर रखो। केज के अंदर चले जाएगा और फिर अयान ने मुझे मारना है। नहीं देखो भला क्या करता है। इसके लिए वो अच्छा कि मैं इसका खाना ले आती। नहीं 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 नहीं, ये लाइट ट्राई करते हैं, रखते हैं, क्या करता है। सो फ्रेंड्स वो ना मिट्टू का खाना नहीं मिला, पता नहीं खत्म हो गया है, क्या हो गया, पापा फिर लाएंगे। नहीं उसका खाना ये पता नहीं है कि ना हम इसे अच्छा ये नूर पेरिस का खाना दे रहे हैं। नहीं नहीं, वो देखो, ठहर जाओ, ये देखिए कितना शरारती है, वहाँ चला गया। मैं थोड़ा सा खाना डाल देती हूँ। अच्छा देखते हैं अब ये क्या करता है। नूर लाइट को उठा के उस केज के ऊपर रखो। हेलो, अब उधर क्या फुटबॉल के साथ जैसे खेल रहा है ना, ऐसे मैं भी लाइट कहने लगी थी फुटबॉल के। लाइट इसे नीचे गिरा दी है। मिट्टू कह रहा पता
पता नहीं वैसे क्यों ऐसे बुरा करते हैं। इतनी बड़ी पीकॉक जैसी इसकी टेल है, दुम टेल है, क्यों है? ये देखिए ट्राई कर रहा है इसको लेने की। तो फिर मैंने मम्मा के साथ इतना अच्छा भी प्रैंक किया ना, मम्मा ने उठना ना। और ये कैसे हुआ? ये देखिए नूर देखो, नूर इसको देखो। प्लीज खराब मत करना, वरना मोहम्मद ने मुझे मार के रख देना। क्या कर रही, अब खेल ये रहा देखो है। इसके ना ऊपर से लाइट खेल रही ना, खाएगा। ओह लाइट खा गया। अच्छा चलो इसे लेते हैं। अब क्या बोलोगे? लाइट ले ली है नूर ने, क्योंकि वो लाइट को करा था खराब, और ये मोहम्मद की लाइट थी और वो उसमें बहुत रोना था। आकर लाइट खा गई है। नीचे है। हाय लाइट खा गई। शरारती बिट्ठू अब जाने लगा अपने केज के अंदर। और रब्बा यार की गुम गई। हाँ मुझे वो ये गिरी पड़ी। जी तो ये था हमारा प्यारा सा व्लॉग पैरेट के साथ, जो आपने सबने देखा। आई होप आप सबको बहुत अच्छा लगा होगा। तो हमारा पैरेट तो यूं ही खेलता रहेगा, लाइट के ख़राब करता रहेगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद होगी आप सबको मेरा व्लॉग अच्छा लगा होगा। लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब माय चैनल टेक टू बस्टर। हाफिज बाय, अल्लाह हाफिज़, टाटा सी यू बाय। नेक्स्ट वीडियो के लिए तैयार रहिएगा।